फ्रेंड्स, माय नेम इज प्रीति ग्रेवाल एंड वेलकम टू अम्बिशन नर्सिंग क्लासेस। पहले हमने डिस्कस किया था इंट्रोडक्शन ऑफ द हार्ट एंड लेयर्स ऑफ द हार्ट। देन हम डिस्कस करेंगे चैम्बर्स ऑफ द हार्ट। हार्ट की कौन कौन सी चैम्बर होती है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो मेनली डायग्राम से आपको पता चल ही रहा होगा, जो हार्ट होता है उसकी मेनली 4 चैम्बर होती है। राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम, देन लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे राइट एट्रियम। ठीक है, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे राइट एट्रियम को। ठीक है, राइट एट्रियम को हम क्या बोलते हैं? राइट एट्रियम को हम बोलते हैं बेस ऑफ द हार्ट। ठीक है, क्या बोलेंगे हम? बेस ऑफ द हार्ट। हार्ट का जो बेस होता है वो हमारा क्या होता है? राइट एट्रियम होता है। ठीक है, जितना भी ब्लड आता है हमारा सुपीरियर वेना केवा से, इंफीरियर वेना केवा से, ठीक है, या कोरोनरी साइनस से, उसको रिसीव करने का काम भी हमारा कौन करता है? राइट एट्रियम काम करता है। ठीक है, तो सेकंड क्या होगा हमारा? रिसीव द ब्लड फ्रॉम सुपीरियर वेना केवा, इंफीरियर वेना केवा, ठीक है, या कोरोनरी साइनस। इनसे जो ब्लड आता है उसको रिसीव करने का काम भी कौन करता है? हमारा राइट एट्रियम करता है। ठीक है, और इन दोनों के बीच में, ठीक है, जो एट्रियम होता है, इंटर आर्टेरियल सेप्टम प्रेजेंट होता है, जो राइट और लेफ्ट एट्रियम को डिवाइड करता है। ठीक है, इंट्रा आर्टेरियल सेप्टम डिवाइड the right and left atrium। राइट और लेफ्ट एट्रियम को जो डिवाइड करता है इसको हम बोलते हैं इंट्रा आर्टेरियल सेप्टम। ठीक है, और क्या लिख सकते हैं हम इसमें? जो राइट एट्रियम है, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल की तरफ जब ब्लड जाता है तो किस वॉल के थ्रू जाता है? इस वॉल को हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल। ठीक है, the wall present between the right atrium and वेंट्रिकल। बताओ, राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल प्रेजेंट होती है उसको हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल। ठीक है, तो जो राइट एट्रियम है उसके बारे में ये चीजें याद रखना। राइट एट्रियम को हम बेस ऑफ द हार्ट बोलते हैं। ट्राइकस्पिड वॉल प्रेजेंट होती है। राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम दोनों के बीच का जो डिवाइड करने वाली लाइनिंग होती है उसको हम इंटर आर्टेरियल सेप्टम बोलते हैं। सुपीरियर वेना केवा से, इंफीरियर वेना केवा से जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है उसको रिसीव करने का काम भी कौन करता है? हमारा राइट एट्रियम करता है। ठीक है, तो हमने एक को डिस्कस कर लिया है राइट एट्रियम को। देन हम सेकंड को डिस्कस करते हैं राइट वेंट्रिकल। ठीक है, राइट एट्रियम को हमने डिस्कस किया है। देन हम डिस्कस करेंगे राइट वेंट्रिकल। राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल को डिस्कस करेंगे। राइट वेंट्रिकल के अंदर क्या होता है? राइट वेंट्रिकल फॉर मोस्ट ऑफ द एंटीरियर सरफेस ऑफ द हार्ट। हार्ट का जो एंटीरियर सरफेस होता है मोस्ट ऑफ, उसको बनाने का काम हमारा राइट वेंट्रिकल करता है। तो हम क्या लिखेंगे? राइट वेंट्रिकल फॉर्म मोस्ट ऑफ part of anterior surface of the heart। हार्ट का जो एंटीरियर सरफेस होता है मोस्ट ऑफ, वो बनाने का काम करता है हमारा राइट वेंट्रिकल। और हम क्या बोल सकते हैं? ठीक है, जो राइट वेंट्रिकल सेपरेटेड फ्रॉम द लेफ्ट, राइट वेंट्रिकल को लेफ्ट वेंट्रिकल से सेपरेट करने वाली जो लाइनिंग होती है उसको हम बोलते हैं इंट्रा वेंट्रिकुलर सेप्टम। ठीक है, इंट्रा वेंट्रिकुलर सेप्टम,
इसको हम क्या लिख सकते हैं, द लाइनिंग डिवाइड द राइट वेंट्रिकल टू द लेफ्ट वेंट्रिकल। जहां से समझना है पूछ लेना, राइट वेंट्रिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल को डिवाइड करने वाली जो लाइनिंग होती है उसको हम बोलते हैं इंट्रा वेंट्रिकुलर सेप्टम। उसके बाद क्या होगा, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो क्या होगा, राइट वेंट्रिकल से किस में जाएगा, हमारी पल्मोनरी आर्टरी के अंदर जाएगा। ठीक है, तो जो ब्लड है पहले राइट एट्रियम में था, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल के अंदर, राइट वेंट्रिकल से कहां पे जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी में, पल्मोनरी आर्टरी से कहां पे जाएगा, लंग्स में जाएगा, लंग्स उसको क्या करेगा, प्यूरिफाई करेगा। ठीक है, प्यूरिफाई करने के बाद ब्लड कहां पे आएगा, हमारे लेफ्ट एट्रियम में आएगा। ठीक है, तो देन हम डिस्कस करेंगे अब लेफ्ट एट्रियम। ठीक है, हमने राइट एट्रियम को डिस्कस कर लिया। ठीक है, और किसको कर लिया, हमने राइट वेंट्रिकल को डिस्कस कर लिया। देन हम डिस्कस करेंगे सॉरी लेफ्ट एट्रियम। ब्लड अब लेफ्ट एट्रियम में आ गया ना, तो लेफ्ट एट्रियम को डिस्कस करेंगे हम। लेफ्ट एट्रियम, ठीक है, इसको भी क्या बोल सकते हैं, रिसीव द ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ये क्या करता है, इसको भी हम क्या बोल सकते हैं, बेस ऑफ द हार्ट बोल सकते हैं, सिमिलर टू राइट एट्रियम, बेस ऑफ द हार्ट। स्ट्रक्चर एंड शेप सिमिलर टू राइट एट्रियम। ठीक है, और क्या काम करता है ये, रिसीव द ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द पल्मोनरी वेन। पल्मोनरी वेन से जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है उसको रिसीव करता है हमारा लेफ्ट एट्रियम। ठीक है, हम क्या बोल सकते हैं, जो ब्लड है वो लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ पास होगा। ठीक है, ब्लड पास लेफ्ट एट्रियम टू लेफ्ट वेंट्रिकल थ्रू, किस वॉल के थ्रू पास होगा बताना। पहले वाली वॉल हमने कौन सी बताई थी, किस वॉल के थ्रू पास होगा, इसको हम बोलते हैं बाई कस्पिड वॉल। बाई कस्पिड वॉल के थ्रू क्या होगा, लेफ्ट एट्रियम से ब्लड है, सॉरी लेफ्ट एट्रियम से ब्लड है वो लेफ्ट वेंट्रिकल तक ब्लड जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारा लेफ्ट एट्रियम। देन हम डिस्कस करेंगे अब लेफ्ट वेंट्रिकल, क्योंकि ब्लड है वो लेफ्ट वेंट्रिकल में आ चुका है, तो हम डिस्कस किसके बारे में करेंगे, अब लेफ्ट वेंट्रिकल के बारे में। बिल्कुल इजी है, डायग्राम से देखो, लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो बाई कस्पिड वॉल के थ्रू कहां पे आ गया, लेफ्ट वेंट्रिकल में आ गया। लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या अराइज होगा, अराइज अरोटा, इससे क्या होगा, अरोटा अराइज होगा। अरोटा क्या करेगा, सप्लाई ऑक्सीजनेटेड ब्लड टू द होल बॉडी, पूरी बॉडी को ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई करने का काम कौन करेगा, हमारे अरोटा करेगा। और हम क्या कर सकते हैं, मान लो असेंडिंग अरोटा में जाएगा, और क्या होगा, हमारा जो शेप है, साइज है, इसको हम क्या बोल सकते हैं, पहले वाला पार्ट था वो हमारा क्या था, बेस था, इस पार्ट को हम क्या बोल सकते हैं, अपेक्स ऑफ द हार्ट। ठीक है, अपेक्स ऑफ द हार्ट। उम्मीद करती हूँ चैम्बर के अंदर आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। बताया ना मैंने, इसके अंदर ट्राइकस्पिड वॉल, बाइकस्पिड
ट्राइकस्पिड वॉल, कहां से ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा, कहां से ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो वापस आएगा। हमने चैम्बर को डिस्कस कर लिया है, चैम्बर के अंदर हमने वॉल्स बताई थी, बाइकस्पिड वॉल, ट्राइकस्पिड वॉल, पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी वेन, ठीक है, अरोटा आया है। तो अब देन हम डिस्कस करेंगे अगला जो हमारा टॉपिक है, वॉल्स ऑफ द हार्ट। हार्ट की कौन कौन सी वॉल होती हैं, ठीक है। अगला जो हमारा टॉपिक होगा वो क्या होगा हमारा, वॉल्स ऑफ द हार्ट। हार्ट की कौन कौन सी वॉल होती हैं? मोस्ट कॉमनली दो टाइप की हार्ट की वॉल होती हैं, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल एंड सेमीलूनर वॉल, ठीक है। एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल और सेमीलूनर वॉल, ठीक है। दो टाइप की वॉल होती हैं, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल एंड सेमीलूनर वॉल। एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल वो वॉल होती हैं प्रेजेंट बिटवीन द एट्रियम एंड वेंट्रिकल, ठीक है, प्रेजेंट बिटवीन द एट्रियम एंड वेंट्रिकल। एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में जो वॉल प्रेजेंट होती है उनको हम बोलते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल, नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है। इसके अंदर हमारी वॉल आती है बाइकस्पिड वॉल एंड देन ट्राइकस्पिड वॉल। कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी, बाइकस्पिड वॉल, देन आ गया हमारा ट्राइकस्पिड वॉल, ठीक है। तो ये पता चल गया। तो पहले हम डिस्कस करेंगे हमारी बाइकस्पिड वॉल है, ट्राइकस्पिड वॉल है, पहले हम डिस्कस करेंगे ट्राइकस्पिड वॉल को, ठीक है। सेमीलूनर के बारे में भी बताऊंगी, टेंशन ना लो। पहले हम डिस्कस करेंगे ट्राइकस्पिड वॉल, ठीक है। पहले हम ट्राइकस्पिड वॉल को डिस्कस करेंगे। ट्राइकस्पिड वॉल है वो क्या होती है, लोकेटेड बिटवीन द, कहां पे लोकेटेड होती है, राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल, लोकेटेड बिटवीन राइट एट्रियम टू राइट वेंट्रिकल। राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल की तरफ जो वॉल जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड वॉल बोलते हैं। ये क्या करती है, प्रिवेंट द बैकफ्लो ऑफ ब्लड, प्रिवेंट द बैकफ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम राइट वेंट्रिकल टू राइट एट्रियम। राइट वेंट्रिकल से राइट एट्रियम में ब्लड वापस ना जाए उसको रोकने का काम करती है। और क्या कब ओपन होती है ये, व्हेन ओपन इट अलाउ राइट एट्रियम फ्लो इनटू द राइट वेंट्रिकल, ठीक है। ओपन कब होगी ये, ओपन फ्लो राइट एट्रियम टू राइट वेंट्रिकल, ठीक है। ये ओपन कब होगी, जब जो ब्लड है वो राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल की तरफ ब्लड आएगा, ठीक है। तो ये था हमारा ट्राइकस्पिड वॉल के बारे में। देन हम डिस्कस करेंगे बाइकस्पिड वॉल, ठीक है। क्या डिस्कस करेंगे हम, बाइकस्पिड एंड मिट्रल वॉल। बाइकस्पिड और मिट्रल वॉल, ठीक है। बाइकस्पिड और मिट्रल वॉल के बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्या डिस्कस करेंगे इसके बारे में, ये कहां पे प्रेजेंट होती है, प्रेजेंट होती है हमारी लेफ्ट एट्रियम टू लेफ्ट वेंट्रिकल, इन दोनों के बीच में प्रेजेंट होती है। ये भी क्या काम करती है, प्रिवेंट बैकफ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम लेफ्ट वेंट्रिकल टू लेफ्ट एट्रियम।
लेफ्ट वेंट्रिकल से लेफ्ट एट्रियम में ब्लड ना जाए उसको प्रिवेंट करने का काम करती है, ठीक है। और ओपन कब होती है, ये वही 3 चीजें लिखनी है सेम। ओपन कब होगी, फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम लेफ्ट एट्रियम टू लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ ब्लड जाएगा, उस टाइम पे ये वॉल ओपन होगी। वॉल ओपन होगी तो लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ क्या होगा, हमारा ब्लड जाएगा। इन वॉल के बारे में तो सबको पता है, आगे हम डिस्कस करते हैं। हमने क्या कर लिया है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल को डिस्कस कर लिया है। देन हम डिस्कस करेंगे सेमीलूनर वॉल ऑफ द हार्ट, ठीक है। क्या डिस्कस करेंगे हम, दूसरे मार्कर से करती हूँ। सेमीलूनर वॉल ऑफ हार्ट, हार्ट की सेमीलूनर वॉल है वो कौन कौन सी होती हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। उनके बारे में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे, मार्कर चेंज कर लेती हूँ, ठीक है। सेमीलूनर वॉल, सेमीलूनर वॉल के बारे में हमने बताया। सेमीलूनर वॉल है वो मोस्ट कॉमनली, इसके अंदर हमारी 2 टाइप की वॉल आती हैं। एक आती है हमारी पल्मोनरी वेन, ठीक है, एक आती है हमारी कौन सी, पल्मोनरी वॉल, सॉरी वेन बोल रही थी। पहली आती है हमारी पल्मोनरी वॉल। पल्मोनरी वॉल है वो कहाँ लोकेटेड होती है, पल्मोनरी वॉल लोकेटेड होती है मोस्ट कॉमनली हमारे राइट वेंट्रिकल के पास, लोकेटेड राइट वेंट्रिकल। राइट वेंट्रिकल से जो वॉल निकलती है, यहाँ से एक वॉल निकलेगी जो लंग्स तक जाएगी, ठीक है, उसको हमने क्या बोल दिया है, पल्मोनरी वॉल बोल दिया है। राइट वेंट्रिकल से निकलेगी वो वॉल, ठीक है, और कहाँ तक जाएगी हमारी, सॉरी हाँ, राइट वेंट्रिकल से वॉल निकलेगी और कहाँ तक जाएगी, हमारी पल्मोनरी आर्टरी तक जाएगी, ठीक है। राइट वेंट्रिकल टू पल्मोनरी आर्टरी, या हम डायरेक्ट ऐसे ही बोल सकते हैं कि राइट वेंट्रिकल से वॉल निकलती है, जिसको हमने क्या बोल दिया है, पल्मोनरी वॉल बोल दिया है, ठीक है। इससे ब्लड कहाँ पे जाएगा, लंग्स में जाएगा। देन ब्लड गोज टू लंग्स, बताया ना, इससे ब्लड है वो लंग्स में जाएगा। फिर क्या होगा, ब्लड प्यूरिफाई होगा एंड गो टू लेफ्ट एट्रियम, और ब्लड है वो लेफ्ट एट्रियम के अंदर जाएगा। यहाँ पे जो वॉल प्रेजेंट थी उसको हमने क्या बोल दिया है, पल्मोनरी वेन बोल दिया है, सॉरी पल्मोनरी आर्टरी बोल दिया है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे हो गया हमारा लंग्स, ठीक है। लंग्स से ब्लड है वो किस में जाएगा, लेफ्ट एट्रियम में जाएगा, और यहाँ पे होगी हमारी पल्मोनरी वेन, ठीक है। तो ये पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी वेन, इनको हमने क्या बोल दिया है, पल्मोनरी वॉल बोल दिया है। देन आगे है हमारी एरोटिक वॉल, ठीक है। दूसरी है हमारी एरोटिक वॉल। एरोटिक वॉल कहाँ पे प्रेजेंट होती हैं, लेफ्ट वेंट्रिकल के पास प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो हम क्या लिख सकते हैं, प्रेजेंट लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल के पास क्या होगी, लेफ्ट वेंट्रिकल है वहां पे क्या होगी, ये वॉल प्रेजेंट होगी, ठीक है। जो ये वॉल है वो क्या काम करती है, लेफ्ट वेंट्रिकल पे वॉल प्रेजेंट होगी, इसलिए हमने इसको एरोटिक वॉल बोला है। क्या काम करती है ये, ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो फ्रॉम होल बॉडी, पूरी बॉडी के अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड को सप्लाई करने का काम हमारी एरोटिक वॉल करती है। तो पता चल गया, यहाँ पे एक वॉल प्रेजेंट होगी, ये जो वॉल है इसको हमने क्या बोल दिया है, एरोटिक वॉल बोल दिया है, ठीक है। तो समझ आ गया, जो एरोटिक वॉल है वो हमारी कहाँ प्रेजेंट होती है, लेफ्ट वेंट्रिकल के बेस में प्रेजेंट होती है। तो आज हमने क्या डिस्कस किया है, चैम्बर्स डिस्कस किए हैं हार्ट के, और हमने क्या डिस्कस किए हैं, वॉल्स डिस्कस की हैं हार्ट की, ठीक है। तो अगले डिस्कशन में हम क्या करेंगे, अगले डिस्कशन में हम क्या करेंगे, हार्ट की साउंड के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। जो हार्ट की साउंड होती हैं वो कौन कौन सी होती हैं, ठीक है, उनके बारे में डिस्कस करेंगे हम।
साउंड्स ऑफ द हार्ट। दो साउंड तो सबको पता है, बट दो एक्स्ट्रा और बताऊंगी मैं आपको। लब डब सबने सुना होगा ना। ये रब कर रही हूँ पहले वाला, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, कंफ्यूज मत होना। ये हमारा इंफीरियर लेना क्यों था, सुपीरियर लेना क्यों। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। अब हम डिस्कस करेंगे साउंड्स ऑफ द हार्ट। हार्ट की कौन कौन सी साउंड होती हैं। साउंड्स, हार्ट साउंड्स के बारे में डिस्कस करेंगे कि हार्ट की कौन कौन सी साउंड होती हैं। हार्ट की मोस्ट कॉमनली 4 साउंड होती हैं। मोस्ट कॉमनली 4 साउंड में 2 साउंड आपने सुनी होगी। मोस्ट कॉमन बोलते हैं उनके बारे में, लब साउंड होती है, डब साउंड होती है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट हार्ट साउंड। ठीक है, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट हार्ट साउंड के बारे में। जो फर्स्ट हार्ट साउंड होती है उसको हम बोलते हैं लब। ठीक है, LUBB, लब। कैसे सुन सकते हैं हम इसको, हियर्ड बाय स्टेथोस्कोप। ठीक है, जो स्टेथोस्कोप होती है उससे हम इसको क्या कर सकते हैं, हियर कर सकते हैं, सुन सकते हैं। रीजन क्या होता है इस साउंड का, कब आती है ये साउंड, रीजन ऑफ ओरिजिन के अंदर क्या आ जाएगा हमारा, क्लोजर ऑफ एवी वोल। ठीक है, रीजन ऑफ ओरिजिन, रीजन ऑफ ओरिजिन में क्या आ जाएगा, क्लोजिंग ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वोल। एट्रियो वेंट्रिकुलर वोल है वो क्लोज होती है, उस टाइम पे ये साउंड आती है। ठीक है, उस टाइम पे साउंड आती है। कार्डियक साइकिल जब हम पढ़ते हैं तो उसके अंदर एक फेज आता है जिसको हम बोलते हैं आइसोवोल्यूमिक कॉन्ट्रैक्शन। क्या बोलते हैं, आइसोवोल्यूमिक कॉन्ट्रैक्शन। तो फेज ऑफ कार्डियक साइकिल या इवेंट्स बोल सकते हैं। तो हमें हार्ट साउंड के अंदर यही देखना है उसका नाम क्या है, हम उसको सुन कैसे सकते हैं। ठीक है, क्यों आती है साउंड और कार्डियक साइकिल की किस फेज के अंदर आती है। ठीक है, देन हम डिस्कस करेंगे सेकंड हार्ट साउंड। सेकंड हार्ट साउंड, जो सेकंड हार्ट साउंड है उसको हमने क्या बोला है, सेकंड हार्ट साउंड को हमने बोला है डब, DUBB। उसको हमने क्या बोल दिया है, डब बोल दिया है। इसको भी हम क्या करते हैं, स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं, हियर बाय स्टेथोस्कोप। ठीक है, रीजन ऑफ ओरिजिन, क्या रीजन होता है इसका होने का। ठीक है, इसमें हमने एट्रियोवेंट्रिकुलर वोल, इसमें क्या आ जाएगा हमारा सेमीलूनर वोल आ जाएगा, क्लोजर ऑफ सेमी लूनर वोल। सेमी लूनर वोल है उनके क्लोज होने से ये साउंड आती है। देन थर्ड हमारा उसके बाद आता है फेज ऑफ कॉन्ट्रैक्शन। क्या बोल सकते हैं हम, प्रोटो डायस्टोल, या जो हम, अगर आपको फेज ऑफ कार्डियक साइकिल समझना है तो आप इतना भी लिख सकते हो कि साउंड को क्या बोलते हैं, कैसे इसका ओरिजिन होता है। ठीक है, देन हम डिस्कस करेंगे थर्ड हार्ट साउंड। फर्स्ट को डिस्कस कर लिया, सेकंड को डिस्कस कर लिया, देन हम डिस्कस करेंगे थर्ड हार्ट साउंड। दो ही रह गई है हमारी। थर्ड हार्ट साउंड और फोर्थ हार्ट साउंड। ठीक है, अब नॉर्मल साउंड्स होती हैं ये थर्ड एंड फोर्थ। सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम थर्ड हार्ट साउंड। थर्ड हार्ट साउंड है उसको क्या कर सकते हैं, हियर्ड बाय माइक्रोफोन।
जो माइक्रोफोन होते हैं उनसे हम इनको सुन सकते हैं, ठीक है। और हम क्या कर सकते हैं, कुछ इंडिविजुअल जैसे कि मान लो 30 से ऊपर जिनकी एज है, जो गेम्स वगैरह करते हैं, उन पर्सन के अंदर ये साउंड होती है वो नॉर्मल होती है। एज अबाउट 30 ईयर, 30 साल से ऊपर एज के जो पर्सन होते हैं उनके अंदर ये साउंड नॉर्मल होती है। और किसके अंदर ये साउंड नॉर्मल होती है, जो क्या होती है, एथलेटिक्स पर्सन होते हैं, जो गेम्स वगैरह करते हैं उन पर्सन के अंदर भी थर्ड हार्ट साउंड है वो आ जाती है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है हमारा, इसमें पर्सन को हमें मोस्ट कॉमनली क्या बोलना चाहिए, एडवाइस टू इको, भाई अपना इको करवा ले, जिससे पता चल जाएगा तेरे को, ठीक है। इको करवा सकता है। रीजन ऑफ ओरिजिन क्या होता है, रशिंग ऑफ ब्लड फ्रॉम द एट्रियोवेंट्रिकुलर बोन, रशिंग ऑफ ब्लड फ्रॉम एट्रियोवेंट्रिकुलर बोन। एट्रियोवेंट्रिकुलर बोन से जब ब्लड रश होता है उस टाइम पे ये साउंड आती है, ठीक है। उसके बाद फेज ऑफ कार्डियक साइकिल क्या होगा, रैपिड फीलिंग, ठीक है। फेज ऑफ कार्डियक साइकिल रैपिड फीलिंग, जब हार्ट है वो रैपिडली फील हो उस टाइम पे साउंड आती है, ठीक है। कार्डियक साइकिल का वो फेज होता है। उसके बाद देन हम डिस्कस करेंगे फोर्थ साउंड जो हमारी होती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फोर्थ साउंड को हम किससे सुन सकते हैं, उसको हम बोलते हैं फिनोकार्डियोग्राम, फिनोकार्डियोग्राम। फिनोकार्डियोग्राम से हम इसको हियर कर सकते हैं। ओरिजिन क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रियल मसल, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रियल मसल, एट्रियल मसल के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ये साउंड आती है। फेज क्या हो सकता है इसका, एट्रियल सिस्टोल लगा लो कुछ भी, ठीक है। अगर मान लो हमें सेक्थोस्कोप से ये साउंड सुन जाए, साउंड अबनॉर्मल, अब होगी फोर्थ साउंड हियर्ड बाय स्टेथोस्कोप, ठीक है। वैसे तो ये साउंड होती है वो हमें फिनोकार्डियोग्राम से सुनाई देती है। अगर मान लो नॉर्मल हम स्टेथोस्कोप रखे और हमें ये साउंड सुनाई देने लग जाए, दिस इज द अबनॉर्मल कंडीशन। नॉर्मल कंडीशन में ये साउंड है वो हमें हियर नहीं होती है, सुनाई नहीं देती है। तो ये थे हमारे हार्ट के साउंड, फर्स्ट साउंड, सेकंड साउंड, थर्ड साउंड। तो आज हमने क्या क्या डिस्कस किया है, हार्ट के साउंड के बारे में डिस्कस किया है, वॉल्स के बारे में डिस्कस किया है, चैम्बर के बारे में डिस्कस किया है। आगे हम आपके एक नए टॉपिक के साथ आएंगे और टॉपिक होगा हमारा कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ द हार्ट। तब तक के लिए थैंक यू सो मच स्टूडेंट।